रोज दादी पेड़ से अमरूद तोड़ती है, लेकिन एक दिन दादी को अमरूद के पेड़ में कुछ अजीब लगता है, जैसे कोई उसके अमरूद चुरा रहा हो। तो दादी चोर को पकड़ने के लिए झोपड़ी में छिपकर नजर रखने लगती है। तो कबूतर हर दिन की तरह आज भी अमरूद चुरा कर जाने लगती है। तो दादी कबूतर का पीछा करती है और कबूतर अपने घर आ जाती है और अमरूद को झोपड़ी में रख देती है। दादी समझ जाती है कि कबूतर माँ बनने वाली है, इसलिए वह अपने बच्चों के लिए खाना इकट्ठा कर रही है। फिर एक दिन बहुत तेज बारिश होने लगती है। दादी दौड़ती हुई आती है और कबूतर को अपने साथ ले आती है। कबूतर का घर पानी में बह जाता है। अब कबूतर कुछ दिन में अंडे देती है और उनसे बच्चे निकलते हैं। यहाँ दादी रो रही होती है क्योंकि फिर किसी ने लाइक सब्सक्राइब नहीं किया।